बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वेदर लवर्स। कराची के मौसम के हवाले से एक और ताज़ा तरीन और अहम अपडेट पेश खिदमत है। नाजरीन, आज सारा दिन कराची के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बारिश का सिलसिला जारी रहा। तहम जुमा दोपहर के बाद कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तेज और मूसलाधार बारिश हुई। ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक आज रात कराची में मजीद गरज चमक और तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान है। जी हाँ वेदर लवर्स, बड़ी अपडेट आ चुकी है। अभी आप देख सकते हैं रडार पर कि सर्कुलेशन के बायस जो समुद्री तूफान शाहीन है उसका एक बाजू इस वक्त कराची के ऊपर से गुजरने का इम्कान है। ये देखें, इसका ये बाजू स्ट्रेच हो रहा है। समुद्री तूफान शाहीन का ये बाजू कराची के ऊपर से गुजर सकता है, जिसमें शदीद गरज चमक के तूफान है। तो आज रात कराची के मुख्तलिफ इलाकों में आज रात और कल सुबह गरज चमक और तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान है। आज दोपहर के बाद कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश हुई, कहीं हल्की कहीं दरमियानी और कहीं तेज बारिश हुई। तो वेदर लवर्स, ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक आज रात कराची में गरज चमक और तेज हवाओं के साथ मजीद मूसलाधार बारिश का इम्कान है। बारिश की शिद्दत काफ़ी ज़्यादा हो सकती है।